Hello students, in today's lecture on dual nature of radiation and matter for class 12, we shall discuss the failure of wave theory to explain photoelectric effect. इससे पहले वाले लेक्चर में हमने observations and laws of photoelectric effect की बात की. First observation और law की यदि हम बात करें तो उसमें उसके according हम कह सकते हैं कि intensity is directly proportional to photoelectric current. As we increase the intensity, the photoelectric current also increases if we keep the frequency fixed and accelerating potential fixed. This was our first observation. And secondly, we discussed that if we keep the frequency fixed, then the photoelectric current varies with collector potential, also known as anode potential. As we increase the anode potential, the photoelectric current also increases, and after some time it gets saturated. And if we make the anode potential negative, then the photoelectric current will decrease due to repulsion between electrons and anode potential, which is at negative potential. So the photoelectric current will decrease, a negative value of potential will reach at which the photoelectric current in the circuit will become zero. This potential at which the photoelectric current is zero is known as stopping potential. At this potential, you all know that even the electrons of maximum kinetic energy cannot reach anode because of high magnitude of repulsive force. So we can say that the potential photoelectric current is directly proportional to intensity, because the stopping potential does not depend on intensity. As stopping potential does not depend on intensity, therefore we can say that kinetic energy also does not depend on intensity. Kinetic energy bhi kis par depend nahi karega? Intensity par depend nahi karega. Kinetic energy depends on stopping potential, and stopping potential does not depend on intensity. Maximum kinetic energy of electrons is equal to EV0 as per definition of potential. We may write it. After this, we discussed the third graph, which is the variation of photoelectric current with frequency. Frequency, effect of frequency on of incident radiation on stopping potential when we keep the intensity fixed. Then you see that if we increase the positive potential, the photoelectric current will increase, and after some time it will get saturated. As the intensity is constant or fixed, therefore the maximum value of photoelectric current will remain same for each and every frequency, because the maximum current does not depend on frequency. As we increase frequency, there is a change in stopping potential. As you increase it, the stopping potential also increases. So stopping potential is linearly dependent on frequency. There is a variation of stopping potential with frequency. It's a linear variation. And for each and every metal, there is the existence of one threshold frequency below which a minimum frequency below which no photoelectric effect can be observed. Different materials will have different frequencies. So you see, if a stopping potential depends on frequency, if a stopping potential varies linearly with frequency, definitely kinetic energy will also vary linearly with frequency, because its kinetic energy, maximum kinetic energy of electrons, depends on stopping potential. As the stopping potential depends on frequency, so kinetic energy will also depend on frequency. The slope of this graph will give you the Planck constant H. Slope of the graph will be the ratio of stopping potential and frequency, V0 upon frequency. V0 upon frequency is H upon E. This H upon E is slope of this graph. And with the help of this, you can calculate the Planck constant, and this is the intercept. Intercept, work function upon E, minus phi 0 upon E, this is the intercept. So, with the help of intercept, we can calculate work function, and with the help of slope, we can calculate Planck constant. So, these were the graphs that we discussed yesterday, and we summarized it, also known as laws of photoelectric emission. Photoelectric effect is an instantaneous process. There is no time lag. Now we start our discussion on failure of wave theory to explain photoelectric effect. क्यों wave theory photoelectric effect को explain करने में fail हुआ? देखिए,
ऑल ऑफ यू नो, हम ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि वेव थ्योरी ऑफ लाइट वाज वेल एस्टेब्लिश्ड एट द एंड ऑफ 19th सेंचुरी। ये हम ऑलरेडी स्टार्टिंग में डिस्कस कर चुके हैं कि जो वेव थ्योरी है वो बहुत अच्छे तरीके से एस्टेब्लिश हो गई थी 19th सेंचुरी के एंड में, 1878 के आसपास। द फिनोमिना ऑफ इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन, ये जो तीनों फिनोमिना है, इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन, ये सक्सेसफुली इस वेव थ्योरी ऑफ लाइट को एक्सप्लेन कर रहे थे, यानी वेव नेचर ऑफ लाइट को ये इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन और पोलराइजेशन एस्टेब्लिश कर रहे थे। लाइट इज एन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, आप सब जानते हैं, वेव थ्योरी ऐसा कहता है, कंसिस्टिंग ऑफ इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड्स विद कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी ओवर द रीजन ओवर विच द वेव एक्सटेंड। ये वेव जिस सरफेस पर एक्सटेंड होती है, वेव थ्योरी के अकॉर्डिंग जो जब भी कोई लाइट किसी सरफेस पर गिरेगी तो लाइट के पास जो एनर्जी है वो उस सरफेस के अंदर जो भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे उस मेटेलिक सरफेस, मान लीजिए कोई मेटेलिक सरफेस है और इस मेटेलिक सरफेस पर आपने लाइट को गिराया, रेडिएशन को गिराया, जिसको आप वेव कह रहे हैं, तो इसके पास जो भी एनर्जी होगी, इस रेडिएशन के पास जो भी एनर्जी होगी वो इस सरफेस के अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनको रेगुलरली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी? रेगुलर फैशन में, यानी कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा यहाँ पर। यानी वेव थ्योरी के अकॉर्डिंग एनर्जी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कंटिन्यूअस होता है, जबकि जो मैक्स प्लैंक थ्योरी कहता है कि जो एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन है वो पैकेट्स के रूप में होता है, स्मॉल स्मॉल पैकेट्स के रूप में होता है, जिनको हम क्वांटा कहते हैं। तो वेव थ्योरी क्या कह रहा है कि जो लाइट आप सप्लाई दे रहे हैं मेटेलिक, या जो रेडिएशन आप मेटेलिक सरफेस पर गिरा रहे हैं, उस रेडिएशन की एनर्जी उस मेटेलिक सरफेस के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको कंटिन्यूअसली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। ठीक है, दिस वेव पिक्चर ऑफ लाइट कुड नॉट एक्सप्लेन द बेसिक फीचर्स ऑफ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। क्यों एक्सप्लेन नहीं कर पाया फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बेसिक फीचर को? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट लिखे हैं यहाँ पर, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बेसिक फीचर्स को ये एक्सप्लेन नहीं कर पाया। क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि वेव थ्योरी क्या कहता है कि जब भी कोई वेव फ्रंट, लाइट का कोई भी वेव फ्रंट जब किसी मेटल सरफेस पर स्ट्राइक होता है, गिरता है, यानी जब भी कोई रेडिएशन किसी मेटल सरफेस पर गिरता है, जैसे मैंने यहां पर गिराया, ये रेडिएशन जब इस मेटल सरफेस पर गिरेगा तो जो इस मेटल सरफेस के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे। कैसे एब्जॉर्ब करेंगे? कंटिन्यूअसली एब्जॉर्ब करेंगे। तो वेव थ्योरी के अकॉर्डिंग जो भी रेडिएशन मेटेलिक सरफेस पर जा रहा है तो मेटेलिक सरफेस के अंदर जो भी इलेक्ट्रॉन्स हैं इस एनर्जी को रेगुलरली यानी कंटिन्यूअसली एब्जॉर्ब करेंगे। ठीक है, जितनी ज्यादा इंटेंसिटी का आप रेडिएशन उस सरफेस पर गिराएंगे तो जो एम्पलीट्यूड होगा इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड का वो भी उतना ही ज्यादा होगा। ठीक है, जितनी ज्यादा इंटेंसिटी का रेडिएशन आप इस सरफेस पर गिराएंगे तो जो एम्पलीट्यूड होगा इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक वेक्टर का, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है जिसको आप लाइट कह रहे हो, उसका एम्पलीट्यूड भी उतना ही ज्यादा होगा, और उसकी वजह से जो इंटेंसिटी होगी रेडिएशन की वो भी ज्यादा होगी, और जब इंटेंसिटी ज्यादा होगी तो एनर्जी भी ज्यादा एब्जॉर्ब की जाएगी। किसके द्वारा? इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा। जब ज्यादा एनर्जी एब्जॉर्ब होगी, हाई इंटेंसिटी शुड लिबरेट फोटो इलेक्ट्रॉन्स विद ग्रेटर काइनेटिक एनर्जी, तो जब ज्यादा एनर्जी सप्लाई होगी तो जो इलेक्ट्रॉन्स है वो ग्रेटर काइनेटिक एनर्जी के साथ बाहर आने चाहिए। लेकिन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या कहता है? जो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का, वो कहता है कि जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है फोटो इलेक्ट्रॉन्स की, वो इंटेंसिटी पर डिपेंड करती ही नहीं है। तो इंटेंसिटी को कम या ज्यादा करने से जो मेटेलिक सरफेस के अंदर इलेक्ट्रॉन्स है उनकी एनर्जी में कोई चेंज आना ही नहीं चाहिए। मेटेलिक सरफेस की जो अंदर इलेक्ट्रॉन्स है उनकी काइनेटिक एनर्जी इस रेडिएशन की इंटेंसिटी पर डिपेंड ना करके फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है। तो अब आपको समझ में आया होगा कि जो वेव थ्योरी है वो इंटेंसिटी को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रही है। ठीक है, इंटेंसिटी को इंपॉर्टेंस दिया और उन्होंने कहा कि जितनी ज्यादा इंटेंसिटी होगी मेटेलिक सरफेस के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको उतनी ही ज्यादा एनर्जी मिलेगी, जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का जो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट आया वो ये कहता है कि जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है इलेक्ट्रॉन्स की वो किस पर डिपेंड करती है? मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी डिपेंड्स ऑन व्हाट? ईवी जीरो, स्टॉपिंग पोटेंशियल पर डिपेंड करती है, जो कि फर्दर किस पर डिपेंड करता है? फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है। किस पर डिपेंड करता है? फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है। तो इंटेंसिटी को कम या ज्यादा करने से इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी पर तो कोई चेंज आना ही नहीं चाहिए। ठीक है, कौन कहता है ऐसा? एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स कहते हैं किसके? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को। तो यहां पर वेव थ्योरी इसको एक्सप्लेन करने में सक्सेसफुल नहीं हुआ। तो दो बातें बेटा यहां से निकल के आई। एक बात तो ये निकल के आई कि जो वेव थ्योरी है वो ये कहता है कि जो लाइट या रेडिएशन आप मेटेलिक सरफेस पर गिरा रहे हो
तो जो रेडिएशन की एनर्जी है वो मेटेलिक सरफेस के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स है उनको कंटिन्यूअसली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, जबकि जो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट है वो ऐसा नहीं कहता। दूसरा यह है कि जब इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन को हम बढ़ाते हैं तो जो एनर्जी है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वो बढ़ जाती है, और उस वजह से जो मेटेलिक सरफेस के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं उनकी उनको ज्यादा एनर्जी मिलेगी। लेकिन एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट ये कहते हैं कि जो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं मेटेलिक सरफेस के अंदर उनकी काइनेटिक एनर्जी तो इंटेंसिटी पर डिपेंड ही नहीं करती, काइनेटिक एनर्जी तो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है। तो ये दो पॉइंट्स पर यहाँ पर फेल रहा। तीसरा जो पॉइंट है जिसको मैंने नंबर टू के पॉइंट करके लिखा है, तीसरी बात यह है कि नो मैटर द व्हाट द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन इज, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जो वेव थ्योरी कह रहा है कि नो मैटर व्हाट द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन इज, ए लाइट वेव ऑफ सफिशियंट इंटेंसिटी शुड बी एबल टू इम्पार्ट एनफ एनर्जी रिक्वायर्ड टू इजेक्ट द इलेक्ट्रॉन फ्रॉम मेटल सरफेस, दस द वेव थ्योरी फेल्स टू एक्सप्लेन द एग्जिस्टेंस ऑफ थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। मतलब ये क्या है कि वेव थ्योरी ये कहता है कि जब किसी मेटल सरफेस पर आप एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन गिराएंगे, इंटेंसिटी का, इंटेंसिटी मैटर करता है वेव थ्योरी के अकॉर्डिंग। यदि इंटेंसिटी सफिशियंट है तो मेटल सरफेस के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको सफिशियंट एनर्जी मिल जाएगी और इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ जाएंगे। जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का जो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट कहता है वो ये कहता है कि नहीं जी, यदि जो सप्लाइड रेडिएशन है उसकी फ्रीक्वेंसी एक इस मेटल की थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा नहीं हुई, फ्रीक्वेंसी यदि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा नहीं हुई तो इससे कोई भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं आएगा। यदि ज्यादा होगी इंसिडेंट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी किससे, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से, जो कि इस मेटल की फ्रीक्वेंसी है, मेटल सभी मेटल्स की अपनी अपनी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी होती है, एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी होती है जिससे कम फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन उसके ऊपर यदि गिराएं तो उससे इलेक्ट्रॉन्स बाहर नहीं आएंगे। जबकि वेव थ्योरी ये कहता है कि फ्रीक्वेंसी मैटर नहीं करता, इंटेंसिटी मैटर करता है। तो आप समझ रहे होंगे वेव थ्योरी ने इंटेंसिटी को इंपॉर्टेंस दिया, उन्होंने कहा कि इंटेंसिटी यदि सफिशियंट है रेडिएशन की तो मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन बिना किसी प्रॉब्लम के बाहर आ जाएगा, और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जैसा टर्म एग्जिस्ट करता ही नहीं है। क्या इंपॉर्टेंट बात बोली वेव थ्योरी ने कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जैसा टर्म कोई एग्जिस्ट करता ही नहीं है, जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट यह कहता है कि यदि मेटेलिक सरफेस पर हम एक थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन नहीं गिराएंगे तो इससे इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं आएंगे। यानी फ्रीक्वेंसी मैटर करता है, इंटेंसिटी मैटर नहीं करता, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट के अकॉर्डिंग। जबकि वेव थ्योरी के अकॉर्डिंग इंटेंसिटी का इंपॉर्टेंस है, फ्रीक्वेंसी का इंपॉर्टेंस नहीं है। ये वेव थ्योरी के अकॉर्डिंग है और ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट है। नेक्स्ट पॉइंट में उन्होंने बोला, वेव थ्योरी कहता है कि जो एब्जॉर्प्शन होता है एनर्जी का इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा वो कंटिन्यूअसली होता है ओवर द एंटायर वेव फ्रंट ऑफ द रेडिएशन, एज लार्ज अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एब्जॉर्ब एनर्जी, जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे इसमें क्या लगता है, इट टेक्स टाइम आवर्स एंड मोर, इसमें घंटों का समय लग जाता है। जब एनर्जी, जब ये मान लीजिए मेटेलिक सरफेस है, ये मेटेलिक सरफेस है, जब आप इस पर पर्टिकुलर इंटेंसिटी का रेडिएशन गिराओगे वेव थ्योरी के अकॉर्डिंग, वेव थ्योरी कहता है कि जब किसी मेटेलिक सरफेस पर एक पर्टिकुलर इंटेंसिटी का आप रेडिएशन गिराओगे तो जो एनर्जी का बंटवारा है इसके इलेक्ट्रॉन्स के बीच उसमें समय लगता है। जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहता है कि नहीं, ऐसा कोई समय यहां पर नहीं लगता, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कैसा प्रोसेस है, इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है, कोई समय नहीं लगता। जैसे ही आप एनर्जी की सप्लाई देंगे मेटेलिक सरफेस को इमीडिएटली इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएगा, ऐसा कौन कहता है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट कहता है, जबकि वेव थ्योरी ये कहता है कि जैसे ही आप रेडिएशन गिराओगे इससे निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स को समय लगेगा, क्योंकि जब एनर्जी इस रेडिएशन को इस मेटेलिक सरफेस पर गिराओगे तो एनर्जी का जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा डिफरेंट इलेक्ट्रॉन्स के बीच उसमें समय लगेगा, रेगुलर डिस्ट्रीब्यूशन में क्या लगेगा, समय लगेगा, इसलिए तुरंत इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं आएंगे। जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट कहता है कि इलेक्ट्रॉन्स इमीजिएटली बाहर आ जाते हैं। तो ये इंस्टेंटेनियस होता है, इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया कौन, ये वेव थ्योरी। तो इस तरीके से वेव थ्योरी सफल नहीं रहा, सक्सेसफुल नहीं हो पाया, किसको एक्सप्लेन करने में, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को एक्सप्लेन करने में। फिर से मैं समराइज करूं तो पहला पॉइंट उन्होंने कहा कि जो वेव थ्योरी है वो ये कहता है कि एनर्जी का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है इलेक्ट्रॉन्स के बीच में वो रेगुलर होता है,
ठीक है, जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहता है कि रेगुलर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता। दूसरा, वेव थ्योरी यह कहता है कि जो जो इलेक्ट्रॉन्स मेटेलिक सरफेस से बाहर निकलते हैं वो डिपेंड करेगा कि कितनी इंटेंसिटी का रेडिएशन आप उस मेटेलिक सरफेस पर गिरा रहे हैं, इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि कितनी फ्रिक्वेंसी का है। जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट कहता है कि फ्रिक्वेंसी मैटर करता है, इंटेंसिटी नहीं। ठीक है, दूसरा तीसरा पॉइंट उन्होंने कहा कि जो मेटेलिक सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी इस रेडिएशन की इंटेंसिटी पर डिपेंड करता है। जितनी ज्यादा आप इंटेंसिटी करोगे इस मेटेलिक सरफेस के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको उतनी ही ज्यादा एनर्जी मिलेगी। जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट कहता है कि जो काइनेटिक एनर्जी है वो इंटेंसिटी पर डिपेंड ना करके फ्रिक्वेंसी पर डिपेंड करती है। तो इंटेंसिटी को कम या ज्यादा करने से काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स में तो कोई चेंज आएगा ही नहीं। और लास्ट पॉइंट उन्होंने बोला कि जो जैसे ही आप रेडिएशन गिराते हो मेटेलिक सरफेस पर तो जो एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें टाइम लगता है वेव थ्योरी के अकॉर्डिंग, जबकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट ये कहता है कि जैसे ही आप रेडिएशन गिराएंगे मेटेलिक सरफेस पर उससे इलेक्ट्रॉन्स इमिजिएटली बाहर आ जाते हैं। तो इस तरीके से वेव थ्योरी इस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स को एक्सप्लेन करने में नाकामयाब रहा, अनसक्सेसफुल रहा, फेल रहा। दिस वॉज द फेलियर ऑफ वेव थ्योरी टू एक्सप्लेन द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। उसके बाद में सर अल्बर्ट आइंस्टीन इन 1905 में सर अल्बर्ट आइंस्टीन ने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को सक्सेसफुली एक्सप्लेन किया। और किसका यूज करते हुए? ऑन द बेसिस ऑफ मैक्स प्लांक्स क्वांटम थ्योरी। मैक्स प्लांक नाम के वैज्ञानिक थे जिन्होंने अपना क्वांटम थ्योरी दिया था। और उन्होंने अपनी मैक्स प्लांक की जो क्वांटम थ्योरी है वो कहती है कि जो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होता है यानी जो इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन होता है कहाँ से? मेटेलिक सरफेस से। वो कंटिन्यूअस एब्जॉर्प्शन के कारण नहीं होता बल्कि जो एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन है वो डिस्क्रीट यूनिट की फॉर्म में होता है। मतलब क्या हुआ कि आइंस्टीन ने कहा कि जब इस मेटेलिक सरफेस पर जब आप कोई रेडिएशन गिराते हैं, आइंस्टीन वो व्यक्ति थे सर अल्बर्ट आइंस्टीन जिन्होंने 1905 में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के रिजल्ट्स को एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स को सक्सेसफुली एक्सप्लेन किया। और आइंस्टीन ने किसकी थ्योरी का यूज किया? मैक्स प्लांक की थ्योरी का यूज किया। और मैक्स प्लांक के अकॉर्डिंग जो एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन है, जैसे आप रेडिएशन गिराओगे एच न्यू एनर्जी का रेडिएशन आपने इस सरफेस पर गिराया, तो इस रेडिएशन की जो ये एच न्यू एनर्जी है इसके अंदर जो भी इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके बीच में इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो रेगुलर नहीं होगा। कैसा होता है? डिस्क्रीट फॉर्म में होता है। एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है? डिस्क्रीट फॉर्म में होता है, स्मॉल पैकेट्स के रूप में होता है। उन स्मॉल पैकेट्स को हम फोटोन या लंप कहते हैं। क्या कहते हैं? फोटोन कहते हैं या लंप कहते हैं। जो इसमें डिस्क्रीट यूनिट्स होती हैं, छोटे छोटे पैकेट होते हैं जिनको आप क्वांटा ऑफ एनर्जी भी कहते हैं। ठीक है, छोटे छोटे पैकेट्स के रूप में एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ऐसा कौन कहता है? मैक्स प्लांक कहता है। इसी को बेसिस मानते हुए सर अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा कि जो एच न्यू एनर्जी आप रेडिएशन की सप्लाई दे रहे हैं किसको? मेटेलिक सरफेस को। इस एनर्जी का यूज इलेक्ट्रॉन दो तरीके से करेगा। जब ये एच न्यू एनर्जी इसको इलेक्ट्रॉन्स को सप्लाई होगी तो कुछ एनर्जी का यूज तो ये इलेक्ट्रॉन इस एच न्यू में से कुछ एनर्जी, कितनी एनर्जी? 50 एनर्जी, तो इस ये इलेक्ट्रॉन इस मेटेलिक सरफेस से बाहर आने में कर लेंगे। और बाकी बचा हुआ जो एनर्जी है उसका यूज ये इलेक्ट्रॉन्स जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अपनी काइनेटिक एनर्जी के रूप में कर लेंगे। मतलब ये कहा कि जो सर अल्बर्ट आइंस्टीन थे उन्होंने टोटल एनर्जी एच न्यू का दो यूज बताए कि इलेक्ट्रॉन जो है इस टोटल एनर्जी का दो तरीके का से यूज करता है। इसका कुछ हिस्सा तो इलेक्ट्रॉन मेटेलिक सरफेस से बाहर आने में कर लेता है यानी वर्क फंक्शन, और रिमेनिंग पार्ट जो है वो इलेक्ट्रॉन एनोड तक पहुंचने में काइनेटिक एनर्जी के रूप में करता है। किसके रूप में करता है? काइनेटिक एनर्जी के रूप में करता है। ठीक है, इस तरीके से दो यूज होते हैं किसके? इस टोटल एनर्जी के जो रेडिएशन की फॉर्म में सप्लाई हो रहे हैं। रेडिएशन की फॉर्म में जो एनर्जी सप्लाई हुई इसके दो तरीके से यूज हुए। इसका कुछ हिस्सा तो क्या हुआ? सम पार्ट ऑफ एच न्यू विल बी यूज बाय द इलेक्ट्रॉन्स टू कम आउट फ्रॉम द मेटेलिक सरफेस। तो ये जो हिस्सा है एच न्यू में से, इस टोटल एनर्जी एच न्यू में से 50 जो जिसको आप वर्क फंक्शन कह रहे हो, इसको क्या कह रहे हो? वर्क फंक्शन। वर्क फंक्शन ये जो हिस्सा है एनर्जी का ये तो यूज हुआ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स यूज्ड इट टू कम आउट फ्रॉम मेटेलिक सरफेस, फ्रॉम
मेटेलिक सरफेस से बाहर आने में कर लिया इन्होंने, ठीक है। और जो रिमेनिंग पार्ट है एनर्जी का, ये जो एनर्जी है जिसको आप काइनेटिक एनर्जी कह रहे हो, इसका यूज दिस रिमेनिंग पार्ट इज यूज्ड एज काइनेटिक एनर्जी बाय इलेक्ट्रॉन्स टू रीच एट एनोड, एनोड पर पहुंचने में काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में करते हैं इसका यूज, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ये टोटल एनर्जी है इसको हम क्या लिख सकते हैं बेटा, 50 प्लस ½ mv² लिखा जा सकता है, ½ mv² मैक्सिमम लिखा जा सकता है। नहीं भाई, टोटल एनर्जी का यूज दो तरीके से हुआ, कुछ हिस्सा जिसको आप वर्क फंक्शन कह रहे हैं वो तो इलेक्ट्रॉन्स मेटेलिक सरफेस से बाहर आने में करेंगे, ठीक है, और रिमेनिंग जो भी हिस्सा बचेगा एनर्जी का एच न्यू में से, 50 तो यहाँ यूज हो गया, मेटेलिक सरफेस से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलने में यूज हो गया, और जो बचा हुआ हिस्सा है वो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में एनोड तक पहुंचने में इलेक्ट्रॉन्स यूज कर लेंगे। तो जो टोटल एनर्जी है वो इन दोनों के सम के बराबर होगी। और यहां से इसको यदि एच न्यू लिखूं तो 50 क्या होता है, हम जानते हैं एच न्यू 0 होता है, ठीक है। यानी 50 जो वर्क फंक्शन है वो क्या होता है, एच न्यू 0, ठीक है। या न्यू 0 क्या है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, न्यू 0 क्या है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है। तो 50 की जगह एच न्यू 0 प्लस ½ mv² मैक्सिमम ये आ गया, और यहां से इसको लिखा जा सकता है एच न्यू माइनस एच न्यू 0 इज इक्वल टू ½ mv² मैक्सिमम, इस तरीके से लिखा जाएगा। और यहां से हम निकाल सकते हैं ½ mv² मैक्सिमम इज इक्वल टू एच न्यू माइनस एच न्यू 0, और या फिर इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, एच को कॉमन ले लें राइट साइड में तो ½ mv² मैक्सिमम मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इसके बराबर होती है। ये कहलाएगा फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन। क्या कहलाया ये, आइंस्टीन्स फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन। ये क्या कहलाएगा, आइंस्टीन का फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन कहलाएगा, जिसको क्या लिखा गया, ½ mv² मैक्सिमम इज इक्वल टू एच न्यू माइनस एच न्यू 0, आइंस्टीन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन कहलाता है। इसको दूसरे तरीके से और लिखा जा सकता है, देखिए कैसे। ऑलरेडी हम जानते हैं कि जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है इलेक्ट्रॉन्स की उसे क्या लिखा जाता है, सिंस मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ऑलरेडी हमने सेकंड ग्राफ के समय जब सेकंड ग्राफ डिस्कस किया था तो ये लिखा था, काइनेटिक एनर्जी डिपेंड्स ऑन स्टॉपिंग पोटेंशियल है, यानी ½ mv² इज इक्वल टू ev₀, ये लिखा गया था। अब यहां से इसको मैं इक्वेशन नंबर डाल देता हूं, चलिए इसको आप डाल लीजिए इक्वेशन 1 कह दीजिए इसको, इसको आप इक्वेशन 1 कह सकते हैं और इसे आप इक्वेशन 2 कह सकते हैं, ठीक है, और इसे आप इक्वेशन 3 कह सकते हैं। सो नाउ यूजिंग इक्वेशन 2 एंड 3, वी में राइट क्या लिखा जा सकता है, वी में राइट ½ mv² की जगह ev₀ लिख दें, और बराबर किसके है, एच न्यू माइनस एच न्यू 0, ठीक है ना। और यहां से स्टॉपिंग पोटेंशियल आप निकाल लीजिए, एच न्यू माइनस एच न्यू 0 अपॉन e, और इसमें से एच को कॉमन ले लें, एच को राइट साइड में कॉमन ले लें तो एच अपॉन ई न्यू माइनस न्यू 0 ये आ जाएगा। या फिर इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, इस तरीके से भी लिखें, एच न्यू अपॉन ई, ठीक है, माइनस एच न्यू 0 अपॉन e, ठीक है। यानी या फिर इसको रीअरेंज करके आप थोड़ा सा इस तरीके से भी लिख सकते हो, एच अपॉन ई इंटू न्यू माइनस एच न्यू 0 को 50 लिख सकते हो आप ई। अब ये इक्वेशन कैसा इक्वेशन है, एक स्ट्रेट लाइन इक्वेशन है। स्ट्रेट लाइन इक्वेशन आप जानते होंगे, स्ट्रेट लाइन इक्वेशन, इसको मैं इक्वेशन नंबर 4 कह देता हूं। इक्वेशन 4 रिप्रेजेंट्स रिप्रेजेंट्स ए स्ट्रेट लाइन इक्वेशन। कैसी इक्वेशन को रिप्रेजेंट करता है, स्ट्रेट लाइन इक्वेशन, स्ट्रेट लाइन इक्वेशन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, जिसका स्लोप कितना है, एच अपॉन ई है, स्लोप कितना है इसका, एच अपॉन ई है। देखिए आप
आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा, स्ट्रेट लाइन इक्वेशन ये होती है एम एक्स प्लस सी, जहां एम क्या है, स्लोप है, और सी क्या है, इंटरसेप्ट है। सी क्या है, इंटरसेप्ट, ठीक है। तो ये देखिए यहां पर स्लोप एक्स की जगह तो हो गया न्यू फ्रीक्वेंसी, और वाई की जगह हो गया वी जीरो स्टॉपिंग पोटेंशियल, ठीक है। यानी तो यहां से क्या लिखा जाएगा इसको, यहां से क्या लिखा जाएगा इसको, वी जीरो तो वाई की जगह हो गया और न्यू की जगह हो गया एक्स, और स्लोप की जगह क्या हो गया, स्ट्रेट लाइन इक्वेशन। इसका स्लोप क्या आ जाएगा, इस स्ट्रेट लाइन इक्वेशन का स्लोप आ गया आपका एच अपॉन ई। स्लोप क्या हो गया, एच अपॉन ई। और इंटरसेप्ट क्या हुआ, इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट क्या हुआ, माइनस फाइव जीरो अपॉन ई हुआ, माइनस फाइव जीरो अपॉन ई हुआ, ये इंटरसेप्ट हो गया। तो इस तरीके से इस इक्वेशन को हम निकाल सकते हैं, ठीक है। यानी तो यहां पर हमने, यदि इसको ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट करें, यदि इसको ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट करें इस इक्वेशन को, तो इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। देखिए ये एक एक्सिस बना लीजिए, और ये एक एक्सिस बना लिया, इस एक्सिस पर आप फ्रीक्वेंसी ले लीजिए इंसिडेंट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी, और इस एक्सिस पर आप ले लीजिए स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो ग्राफ कुछ इस टाइप का होगा, ऑलरेडी मैंने आपको बताया हुआ है, और इसका ये क्या कहलाएगा, इंटरसेप्ट कहलाएगा, ये इंटरसेप्ट कहलाएगा, जो कि माइनस फाइव जीरो अपॉन ई होगा। और इसका जो स्लोप होगा, स्लोप मैंने आपको बताया था, स्लोप जिसको क्या लिखा जाता है, एच अपॉन ई, और एच अपॉन ई किसके बराबर होगा, वी जीरो अपॉन न्यू के बराबर होगा, वी जीरो अपॉन न्यू के बराबर होगा, वी जीरो अपॉन न्यू के बराबर होगा, ठीक है, वी जीरो अपॉन न्यू। और यहां पर जो भी फ्रीक्वेंसी होगी इसकी क्या कहलाएगी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहलाएगी, ये क्या कहलाएगी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, ठीक है। यानी तो देखिए ये इंटरसेप्ट हो गया माइनस फाइव जीरो अपॉन ये रहा, और ये एच अपॉन ई स्लोप हो गया ये रहा, ठीक है। इस तरीके से आपको इस ग्राफ का पता होना चाहिए कि कौन सा स्लोप होगा और कौन सा आपका इंटरसेप्ट होगा, ठीक है। यानी तो इंटरसेप्ट का यूज करोगे आप तो वर्क फंक्शन मिल जाएगा, और इस स्लोप का यूज करोगे तो ये एच प्लांक कांस्टेंट मिल जाएगा आपको, ठीक है। क्या मिल जाएगा, प्लांक कांस्टेंट मिल जाएगा। तो ये बात हुई आइंस्टीन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की। तो इस तरीके से आप देखिए कि जो ये क्या नाम से आइंस्टीन के जो थ्योरी है मैक्स प्लांक का यूज करके इन्होंने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को आसानी से एक्सप्लेन किया। अब ये कैसे, देखिए इंटेंसिटी का कैसे एक्सप्लेनेशन उन्होंने दिया, कि जब इंटेंसिटी को आप बढ़ाते हैं तो नंबर ऑफ फोटॉन्स यानी फोटो इलेक्ट्रॉन्स जो निकलेंगे, जो सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं उनका नंबर बढ़ता है ना। और जब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे, नंबर ऑफ इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे, तो जो करंट है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। दूसरा उन्होंने थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का एक्सप्लेनेशन ये दिया कि जो फ्रीक्वेंसी है इंसिडेंट रेडिएशन की, वो इंसिडेंट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी यदि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है, यदि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है तो ही फोटो इलेक्ट्रॉन्स जो है मेटेलिक सरफेस से एमिट होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। इस थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी पर जो है कोई भी इलेक्ट्रॉन मेटेलिक सरफेस से बाहर नहीं आएगा, क्योंकि उस केस में काइनेटिक एनर्जी जो है नेगेटिव हो जाएगी, और इसका कोई मीनिंग नहीं होता है, क्योंकि इससे कम होते ही काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद में जब थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन इंसिडेंट करेंगे तो जो काइनेटिक एनर्जी है वो पॉजिटिव होगी, मैक्सिमम होगी, और उस वजह से इलेक्ट्रॉन्स मेटेलिक सरफेस से बाहर आ जाएंगे। टाइम लैग के बारे में इन्होंने ये कह दिया कि जब कॉलिजन्स होंगी, जब इलेक्ट्रॉन्स एमिट होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स मेटेलिक सरफेस से एमिट हो रहे हैं, जो भी मेटेलिक सरफेस है, इस मेटेलिक सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन जो है इलास्टिक कॉलिजन के कारण हो रहा है। किसके बीच इलास्ट, ये फोटोन है, इसको हम फोटोन कहते हैं, ठीक है। रेडिएशन जिसको आप क्वांटा या लंप या फोटोन भी कहते हैं, ठीक है। ये फोटोन जब इन इलेक्ट्रॉन से जाकर के टकराएगा, इनके बीच में इलास्टिक कॉलिजन होंगी। अब जो एनर्जी एब्जॉर्प्शन होगा फोटोन से, इस रेडिएशन से जो भी एनर्जी इस फ्री इलेक्ट्रॉन को मिलेगा, ठीक है, मेटल के अंदर, तो वो ट्रांसफर ऑफ एनर्जी होगी इन वन वन लंप इंस्टीड ऑफ कंटिन्यूस ऑब्जर्वेशन। जैसे ही कॉलिजन होगी एक साथ एनर्जी का ट्रांसफर हो जाएगा, ऐसा थोड़ी है कि रेगुलरली एनर्जी ट्रांसफर होती रहेगी, एक बार में ही हो जाएगी, ठीक है। और इस वजह से जो है यहाँ पर कोई टाइम लैग नहीं होगा, तुरंत जब एनर्जी ट्रांसफर हो जाएगा
तो कोई टाइम लैग नहीं होगा इलेक्ट्रॉन्स को बाहर आने में। तो इस तरीके से ये सर अल्बर्ट आइंस्टीन की जो थ्योरी है 1905 में जो दी गई, जिसमें उन्होंने मैक्स प्लैंक क्वांटम थ्योरी को बेस माना, इसकी हेल्प से उन्होंने ये सक्सेसफुली फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को एक्सप्लेन कर दिया। ठीक है, उम्मीद है आपको ये बात क्लियर हुई होगी। अब जैसे एक मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करवाता हूँ। एक बार एक क्वेश्चन पूछा गया, क्वेश्चन देख लीजिए, एक सीबीएसई में आया हुआ क्वेश्चन है। जैसे इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि एक ग्राफ आपको दे रखा है पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच। इधर दे रखा है फ्रीक्वेंसी और ये फ्रीक्वेंसी है 10^14 हर्ट्ज। ठीक है, और दो मेटल्स के लिए ग्राफ दे रखा है, ये एक मेटल है, ये एक दूसरा मेटल है, ये मेटल पी दे रखा है, ये मेटल क्यू दे रखा है। ठीक है, यहाँ ये वैल्यूज दे रखे हैं, ये वैल्यूज दे रखी है, ये 4 दे रखा है और ये 6 दे रखा है। ठीक है, ये 2 दे रखा है, इस तरीके से ये स्केल बना हुआ है, ये 2 है और ये 4 है। तो इधर क्या है, पोटेंशियल है किसमें, वोल्ट में। ठीक है, वोल्ट में स्टॉपिंग पोटेंशियल, और इधर फ्रीक्वेंसी है हर्ट्ज में। ठीक है, और इधर ये हो गया आपका 0 और इधर आ जाएगी नेगेटिव वैल्यूज। ठीक है, नीचे अब ये कह रहा है कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में ये जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है, स्टॉपिंग पोटेंशियल वर्सेज फ्रीक्वेंसी ग्राफ दे रखा है, तो इसमें कौन सा मेटल का थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हाई होगा, कौन सा मेटल का थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हाई होगा। तो इसमें सीधी सीधी बात है कि जो ये है, ये मेटल है क्यू, क्यू मेटल का थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगा। भाई थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी किसका ज्यादा होगा, क्यू का ज्यादा होगा। कितना है, 6 × 10^14, ये 6 है ना, 6 × 10^14 हर्ट्ज ऐसे लिखा जाएगा। और यदि पी मेटल का आप थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी देखें तो पी मेटल का तो 3 है, 2 और 4 के बीच में, तो ये कितना आ गया, ये 3। तो किसका ज्यादा हुआ, किसका ज्यादा थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हुआ, क्यू का ज्यादा हुआ, किससे, पी से ज्यादा हुआ। पी की थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी किससे, क्यू के थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। दूसरा ये पूछ रहा है कि वर्क फंक्शन किस मेटल का ज्यादा होगा, वर्क फंक्शन किसका ज्यादा होगा। भाई जिसका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, वर्क फंक्शन यदि आप निकालो, वर्क फंक्शन यदि आप निकालो, ठीक है, वर्क फंक्शन किस मेटल का ज्यादा होगा। भाई जिसकी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज्यादा है उसी का ज्यादा होगा, जिसकी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज्यादा है उसी का वर्क फंक्शन ज्यादा होगा। तो डेफिनेटली इसी का वर्क फंक्शन ज्यादा होगा, किसका, 5-0 का। 5-0 कितना है, 5-0 किसका, क्यू का ज्यादा होगा, किससे, 5-0 पी से। अब 5-0 की वैल्यू यदि आपको निकालने के लिए बोल दे कि कितना वर्क फंक्शन होगा, तो एच न्यू 0 किसका, क्यू का। एच का वैल्यू कितना, 6.6 × 10^34 जूल सेकेंड होता है। ठीक है, और ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ऑफ क्यू कितना दे रखा है, 6 × 10^14 हर्ट्ज। ठीक है, ये दे रखा है, इसको जब सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आप निकाल लीजिए, कितनी वैल्यू आ जाएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगी इससे वैल्यू, इससे वैल्यू किस में आएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगी। 6 × 6 = 36, 6 × 6 = 36 और 3 9, 39.6 × 10^20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और जब इसमें डिवाइड कर देंगे, किसका डिवाइड कर देंगे, यदि इसको जूल में बदलना है आपको, तो सॉरी 39.6 × 10^20 यदि आप डिवाइड कर देते हैं इससे, तो ये किस में बदल, सॉरी ये जूल में था, सॉरी सॉरी वेरी सॉरी, ये जूल में आया ना, ये जूल है, ये पर हर्ट्ज मतलब पर सेकेंड होता है, तो ये जूल में रिजल्ट आया, ये किस में रिजल्ट आया, जूल में आया। और ये अब आ जाएगा आपका इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। आप जानते हैं 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज इक्वल टू 1.6 × 10^19 जूल, तो 1 जूल की जगह इससे डिवाइड कर दो तो ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में रिजल्ट आ जाएगा, और ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में लगभग इतनी वैल्यू आ जाती है। तो क्यू क्यू मेटल का वर्क फंक्शन आ गया 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तीसरा ये पूछ रहा है कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी इलेक्ट्रॉन्स की, यदि इस मेटल पर किसी फ्रिक्वेंसी का रेडिएशन गिराया जाए। और वो फ्रिक्वेंसी दे रखी है कि जब किसी मेटल पर ये कोई इन दोनों में से किसी भी मेटल पर गिरा दीजिए। ठीक है, हालांकि इसमें जो ऑप्शन थर्ड है क्वेश्चन में, वो कह रहा है फाइंड द मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एमिटेड बाय द लाइट ऑफ फ्रीक्वेंसी
8 × 10⁴ हर्ट्ज फॉर दिस मेटल, यानी इस मेटल के लिए, किस मेटल के लिए, क्यू मेटल के लिए, क्यू मेटल के लिए कह रहा है वो कि क्यू मेटल के लिए, क्यू मेटल के लिए, क्यू मेटल के लिए जो है क्या निकालना है, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निकालना है। तो क्यू मेटल के लिए मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निकालना है जब उस पर कितनी फ्रिक्वेंसी का रेडिएशन गिराया जाए, 8 × 10⁴ हर्ट्ज। जब रेडिएशन कितनी फ्रिक्वेंसी का गिरा रहे हैं, फ्रिक्वेंसी ऑफ रेडिएशन कितना है, ये गिवन है आपको, ये गिवन है 8 × 10⁴ हर्ट्ज। इस फ्रिक्वेंसी का रेडिएशन जब आप क्यू पर गिराते हैं, किस पर गिराते हैं, ऑन क्यू मेटल, क्यू मेटल पर गिराते हैं, तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर आएंगे, तो जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे, उनकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कैसे निकालते हैं, H𝛎−H𝛎0। अब यहां से H तो ले लो बाहर, और न्यू कितना है, 8 × 10⁴, और न्यू जीरो कितना है, क्यू का वर्क फंक्शन कितना है, क्यू का वर्क फंक्शन, क्यू का वर्क फंक्शन यदि क्यू की बात करें तो H𝛎0, न्यू जीरो फ्रिक्वेंसी कितनी है क्यू की, 6 × 10⁴ हर्ट्ज। ये 14 है, ये 14 है, ये 14, ठीक है, ये फ्रीक्वेंसी है क्यू की, ये आ गई। अब एच की वैल्यू तो आपके पास है ही 6.6 × 10⁴, और ये देखिए 10⁴ बाहर आ जाएगा, 8 − 6 2 हो जाएगा, तो 2 × 10⁴ ये आ जाएगा, 2 × 10⁴। ठीक है, अब इसमें यदि ये तो वैल्यू आ जाएगी जूल में, किस में आएगी, जूल में, और यदि इसमें डिवाइड कर दोगे, ये जूल में कितनी वैल्यू आएगी, 2 6 12, 2 6 12 और 13, 13.2 × 10⁻²⁰ जूल, ये जूल में एनर्जी आ गई। लेकिन यदि आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी चाहिए, काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चाहिए, तो आप क्या करेंगे, जो जूल में एनर्जी आई है, जूल में जो एनर्जी आई है 10⁻²⁰, इसमें डिवाइड कर देते हैं 1.6 × 10⁻¹⁹ से, तो ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदल जाएगी, और ये आप जानते हैं कितना आ जाएगा, लगभग ये 0.83 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये आ जाएगी वैल्यू 0.83 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इस तरीके से जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में भी कन्वर्ट करना आपको आना चाहिए। तो ये एक बात हुई। एक और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम इसमें हम करेंगे समझने के लिए, देखिए ये भी सीबीएसई सैंपल पेपर का क्वेश्चन ले लेते हैं। ये देखिए ये सीबीएसई सैंपल पेपर का क्वेश्चन है, प्रॉब्लम 10 देखिए इसमें। व्हेन ए गिवन फोटो सेंसिटिव मटेरियल इज इरेडिएटेड विद लाइट ऑफ फ्रीक्वेंसी न्यू, द मैक्सिमम स्पीड ऑफ द एमिटेड फोटो इलेक्ट्रॉन्स इक्वल्स वी मैक्सिमम। ये फ्रीक्वेंसी है और ये स्पीड है, मैक्सिमम स्पीड है इलेक्ट्रॉन्स की। द स्क्वायर ऑफ वी मैक्सिमम दैट इज बी स्क्वायर मैक्सिमम इज ऑब्जर्व। ध्यान दीजिए, वी स्क्वायर मैक्सिमम को ऑब्जर्व किया गया है फ्रीक्वेंसी के साथ, ना कि वी मैक्सिमम को, वी स्क्वायर मैक्सिमम को ऑब्जर्व किया जा रहा है, ठीक है। एज पर द ग्राफ शोन इन, यानी ये ग्राफ किसके बीच दे रखा है, वी स्क्वायर मैक्सिमम और फ्रीक्वेंसी के बीच, ये स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच ग्राफ नहीं है, ध्यान देना। कहीं ऐसे वाले ग्राफ को जनरली हम क्या कर देते हैं, मिस्टेक कर देते हैं, इधर तो फ्रीक्वेंसी है और इधर ध्यान से देखते नहीं है, स्टॉपिंग पोटेंशियल कंसीडर कर लेते हैं, तो ये ध्यान देना, यहां पर ये जो ग्राफ है वी स्क्वायर मैक्सिमम और फ्रीक्वेंसी के बीच है, ठीक है। ऑब्टेन एक्सप्रेशन फॉर प्लांक कांस्टेंट, इसका प्लांक कांस्टेंट निकालिए, ये एन दे रखा है आपको और ये एल दे रखा है, ठीक है। और दूसरा वर्क फंक्शन भी आपको निकालना है फोटो सेंसिटिव मटेरियल का, इन टर्म्स ऑफ पैरामीटर एल एन एंड मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन। तो बहुत ही आसान सवाल है, इसको करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या दे रखा है, पहले तो क्वेश्चन का ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं। क्वेश्चन ये है कि आपको एक ग्राफ दे रखा है, और इस ग्राफ में आपको कह रहा है कि इधर स्क्वायर ऑफ स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन, मैक्सिमम स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन, वी स्क्वायर मैक्सिमम और फ्रीक्वेंसी, इसके बीच ग्राफ दे रखा है, ठीक है। इसके बीच ग्राफ आपको दे रखा है, और ये एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ है, और ये भी दे रखा है कि ये इस तरीके से यहाँ पर मैच हो रहा है, और ये डिस्टेंस आपको दे रखा है, ये एन दे रखा है, कितना दे रखा है एन, और ये इंटरसेप्ट भी दे रखा है, ये एल दे रखा है, ये कितना दे रखा है एल दे रखा है, ठीक है। अब देखिए जरा, अब देखिए, अब इसमें हमें क्या चाहिए, नंबर 1 हमें चाहिए प्लांक कांस्टेंट, क्या चाहिए प्लांक कांस्टेंट, और नंबर 2 हमें चाहिए वर्क फंक्शन। लेकिन पहले तो इसके लिए फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन लिखें। देखिए
सिंस फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन, फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन आइंस्टीन की जो फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन है वो लिखते हैं एक बार, और फिर उस इक्वेशन को इस ग्राफ के अकॉर्डिंग कन्वर्ट करेंगे। फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन क्या होती है? आइंस्टीन ने जो फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन दी थी, हाफ एम बी स्क्वायर मैक्सिमम इज इक्वल टू एच न्यू माइनस एच न्यू जीरो, ये दी थी, है या नहीं? एच न्यू माइनस एच न्यू जीरो, ये क्या दी थी? इक्वेशन, फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन किसने दी थी? आइंस्टीन ने, सर अल्बर्ट आइंस्टीन ने। अब हमें ग्राफ जो दे रखा है बेटा, वो किसमें दे रखा है? वी स्क्वायर मैक्सिमम और फ्रीक्वेंसी के बीच, तो ये वाला इक्वेशन यूज कर रहे हैं। यदि ये ग्राफ होता स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच, यदि स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच ग्राफ होता, इधर स्टॉपिंग पोटेंशियल होता और इधर फ्रीक्वेंसी होता, ठीक है, तो उस केस में हम कौन सा इक्वेशन यूज करते हैं? ई वी जीरो इज इक्वल टू एच न्यू माइनस एच न्यू जीरो। अब बात समझ में आ गई है आपको? यदि ग्राफ स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच है तो ये वाला इक्वेशन यूज कीजिए, और यदि ग्राफ बी स्क्वायर मैक्सिमम और फ्रीक्वेंसी के बीच है तो ये वाला ग्राफ इक्वेशन यूज कीजिए। तो यहां से बी स्क्वायर मैक्सिमम आप निकाल लीजिए, बी स्क्वायर मैक्सिमम जब आप यहां से निकालोगे तो 2h अपॉन m इंटू न्यू माइनस 2h अपॉन m इंटू न्यू जीरो, ये आ जाएगा, है या नहीं? अब देखिए जरा इसको और थोड़ा सा अरेंज करते हैं, 2h अपॉन m ये इंटू न्यू और ये वी स्क्वायर मैक्सिमम, ठीक है, माइनस इसको मैं लिख देता हूँ एच न्यू जीरो को फाई जीरो लिख देता हूँ। क्या लिख देता हूँ? एच न्यू जीरो का क्या लिख दिया? फाई जीरो, जो कि वर्क फंक्शन है मेटल का, ये मेटल का वर्क फंक्शन हो जाएगा ना, जिस मेटल के लिए ये ग्राफ ड्रॉ किया गया है, ये जिस मेटल के लिए ग्राफ ड्रॉ किया गया है उसके लिए वर्क फंक्शन है, ठीक है, अपॉन एम, ठीक है। तो अब देखिए ये ग्राफ कैसा ग्राफ है, एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ है, और इसका स्लोप क्या होता है? इसका स्लोप क्या होगा बेटा? इसका स्लोप यदि हम देखें तो स्लोप बराबर होगा वी स्क्वायर मैक्सिमम सी वी स्क्वायर मैक्सिमम डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी, ये होगा वी स्क्वायर मैक्सिमम डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी, ये होगा या नहीं? वी स्क्वायर मैक्सिमम डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी, जो कि किसके बराबर आएगा भाई? ये वैल्यू फ्रीक्वेंसी की वैल्यू दे रखी है एन, यहां से यहां तक, और ये है एल, तो ये इसका मतलब ये स्लोप कितना आ जाएगा? एल अपॉन एन होगा ना, एल अपॉन एन होगा स्लोप, कितना होगा स्लोप? एल अपॉन एन, बोलिए होगा या नहीं भाई? ये एल है तो ये वाली जो वैल्यू है ये एल हो गई, और ये वाली एन हो गई, ये वाली वैल्यू जिसे आप बी स्क्वायर मैक्सिमम कह रहे हो तो बी स्क्वायर मैक्सिमम की जगह एल आ गया ये वाली वैल्यू के लिए, और इधर हॉरिजॉन्टल के लिए फ्रिक्वेंसी है, ये फ्रीक्वेंसी नीचे है तो इसकी जगह एन आ गया, एल अपॉन एन इसका स्लोप आ गया, ये ध्यान रखना, एल अपॉन एन क्या आ गया? स्लोप आ गया इसका, एल अपॉन एन आ गया स्लोप, और ये एल क्या है? इंटरसेप्ट है, एल क्या है? इंटरसेप्ट। तो यहां से ये आपको पकड़ना है कि इसका स्लोप क्या होगा? एल अपॉन एन होगा, कैसे आया? ये वर्टिकल वी स्क्वायर वाला एक्सिस है तो बी स्क्वायर मैक्सिमम के लिए ये एल हो गया, और ये हॉरिजॉन्टल है तो एन हो गया, तो स्लोप इसका क्या हो गया? एल अपॉन एन हो गया इस ग्राफ का। तो यहां से देखिए स्लोप इज इक्वल टू एल अपॉन एन। अब स्लोप इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग स्लोप क्या है? इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग स्लोप क्या है? ठीक है, एज पर ग्राफ तो ये हो गया, और एज पर इक्वेशन इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग स्लोप किसके बराबर है? टू एच अपॉन एम के बराबर है, 2h अपॉन m के बराबर है, तो ये अब दोनों बराबर हो जाएंगे, यानी l अपॉन n बराबर हो जाएगा 2h अपॉन m के। तो यहां से प्लांक कांस्टेंट आप निकाल लीजिए, ये लीजिए m l अपॉन 2n, m l अपॉन 2n, m l अपॉन 2n, ये प्लांक कांस्टेंट आ गया आपका, l m n की टर्म में निकालना है, एक रिजल्ट आ गया। अब दूसरा निकालना है वर्क फंक्शन। अब वर्क फंक्शन निकालने के लिए देखिए ग्राफ के अकॉर्डिंग इंटरसेप्ट देखिए, पहले ग्राफ के अकॉर्डिंग इंटरसेप्ट क्या है? l है। ग्राफ के अकॉर्डिंग इंटरसेप्ट क्या है? यदि मैं ग्राफ के अकॉर्डिंग इंटरसेप्ट की बात करूं, एज पर ग्राफ इंटरसेप्ट कितना है? इंटरसेप्ट है आपका एल, लेकिन इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग इंटरसेप्ट क्या है? माइनस 250 अपॉन एम। यहाँ सिंपली आप मैग्नीट्यूड लें तो 250 अपॉन एम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पॉजिटिव नेगेटिव से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है या नहीं? इसका इंटरसेप्ट यदि लें
तो जैसे ये इंटरसेप्ट माइनस एल है, ये क्या है, माइनस एल लिख लीजिए, ऐसे लिख लीजिए, ये माइनस एल है, ये माइनस एल है, ये, तो फिर इसका इंटरसेप्ट इक्वेशन के अकॉर्डिंग, एज पर इक्वेशन इक्वेशन के अकॉर्डिंग इंटरसेप्ट कितना है, इंटरसेप्ट, चलो माइनस वाला कंफ्यूजन भी दूर हो गया आपका, इंटरसेप्ट के अकॉर्डिंग ये हो गया, ठीक है। अब दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, एल इज इक्वल टू माइनस एल इज इक्वल टू माइनस 250 अपॉन m, तो यहां से 50 जो वर्क फंक्शन है वो किसके बराबर आ गया, एम एल अपॉन टू, तो इस तरीके से वर्क फंक्शन निकाल लो, और ये हमने क्या निकाल लिया, प्लांक कांस्टेंट। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को किया जा सकता है, उम्मीद है आपको ये डिस्कशन समझ में आया होगा। तो आज इस लेक्चर में इतना ही, वीडियो को दोबारा देखिए जिससे कि आपको और क्लियर हो, थैंक यू वेरी मच।